देश के 75वें स्वतंत्रता दिवस के आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपको भी बहुत इस देश के लिए अगर कुछ ईश्वर से मांगना हो तो मैंने 2 लाइन में बात कही है कि चाहे किसी को गीता, चाहे किसी को कुरान कर दे, चाहे किसी को गीता, चाहे किसी को कुरान कर दे, हर इंसान की रोजी चले ऐसी सबकी दुकान कर दे। क्या अब मैं मुक्तक पे आता हूँ। मुक्तक छंद में लिखा है, सुनाते हैं कि जीना है तो पतंग हो जाए, मिलके रंगों में रंग हो जाए। जीना है तो पतंग हो जाए, मिलके रंगों में रंग हो जाए। सार्थक हो मेरा भी जीवन ये, सार्थक हो मेरा भी जीवन ये। हम भी तुलसी के छंद हो जाए, हम भी तुलसी के छंद हो जाए। मार कर प्रीत कर भी क्या होगा, कत्ल को रीत कर भी क्या होगा। मार कर प्रीत कर भी क्या होगा, कत्ल को रीत कर भी क्या होगा। जंग का अर्थ सिर्फ हानि है, जंग का अर्थ सिर्फ हानि है। तो जंग को जीत कर भी क्या होगा, तो जंग को जीत कर भी क्या होगा। सभी ने गाने सुने हैं कि तुझ में रब दिखता है, लेकिन यदि उसी पंक्ति को एक लेखक, एक कवि कैसे लिखता है वो सुनिए कि स्वर्ण के सांच में ढली सी हो, अंग अंग तुम पदावली सी हो। स्वर्ण के सांच में ढली सी हो, अंग अंग तुम पदावली सी हो। मैं जहाँ रब को देख पाता हूँ, मैं जहाँ रब को देख पाता हूँ। स्वर्ग की उस सरल गली सी हो, स्वर्ग की उस सरल गली सी हो। अपने सुख को आप अपना दुख नहीं कह सकते, अपने दुख को अपना सुख नहीं कह सकते, यानी आप प्रकृति के विपरीत नहीं जा सकते। तो सुनिए कि इस उजाले को रात कौन कहे, हुई संध्या प्रभात कौन कहे। इस जन्म में ही बेहतर कर लो, इस जन्म में ही बेहतर कर लो। 7 जन्मों की बात कौन कहे, 7 जन्मों की बात कौन कहे। कि हर किसी पर ये दिल नहीं जाता, गुदगुदाने से खिल नहीं जाता। प्रेम तो कर सभी ही लेते हैं, प्रेम तो कर सभी ही लेते हैं। प्रेम सबको भी मिल नहीं जाता, प्रेम सबको भी मिल नहीं जाता। एक देशभक्ति का गीत है, इंसाफ की डगर पे बच्चों दिखाओ चल के, यह देश है तुम्हारा नेता तुम ही हो कल के। बस इसके बाद एक मुक्तक है वो सुनाता हूँ कि हर इंसान को छल के क्या होगा, हर इंसान से जल के क्या होगा। हर इंसान को छल के क्या होगा, हर इंसान से जल के क्या होगा। मेरे बच्चों है देश तुम सबका, मेरे बच्चों है देश तुम सबका। तुम ही नेता हो कल के क्या होगा, तुम ही नेता हो कल के क्या होगा। और सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा गीत लिखने वाले इकबाल जी को मैं याद कर रहा हूँ इस मुक्तक में, तो सुनिए।
कि सदियों से ही एक इमारत है, परिभाषा ही जिसकी ताकत है। गीत इकबाल के भी कहते हैं, गीत इकबाल के भी कहते हैं, इस भुवन भर में वो भारत है, इस भुवन भर में वो भारत है। मैं इतिहास के बारे में कुछ पढ़ रहा हूँ, देखते हैं आपकी तालियां बताएंगे कि आप इतिहास कितना जानते हैं। कि पद्मिनी की वो जौहर गाथा पढ़ो, हाड़ी रानी का गर्वित वो माथा पढ़ो, मान लेना ही कर्तव्य होता नहीं, पुत्र उत्सर्ग पन्ना सी माता पढ़ो, पुत्र उत्सर्ग पन्ना सी माता पढ़ो। कि फिरंगियों को पिलाया जो पानी पढ़ो, देश हित जिसने दी कुर्बानी पढ़ो। पढ़ना चाहो जो भारत की नारी को तुम, भारत की नारी को हर जगह विदेशों में भी पूजा जाता है, क्यों पूजा जाता है वो? कि पढ़ना चाहो जो भारत की नारी को तुम, लक्ष्मीबाई की जाकर कहानी पढ़ो। माँ पर दो मुक्तक मैंने लिखा है, वो सुनिए। शून्य चढ़ना मतलब आकाश चढ़ना। कि कोई कॉलेज में पढ़ नहीं पाई, अपने खातिर वो लड़ नहीं पाई, कोई कॉलेज में पढ़ नहीं पाई, अपने खातिर वो लड़ नहीं पाई। इस दुनिया में नाम देना था, इस दुनिया में मुझे नाम देना था, माँ इसलिए शून्य चढ़ नहीं पाई, माँ इसलिए शून्य चढ़ नहीं पाई। कि मैं तो उसके लिए कयामत हूँ, हर जन्म उसकी ही अमानत हूँ। मैं जो जिंदा हूँ सांस लेके नहीं, माँ की सांसों से ही सलामत हूँ, माँ की सांसों से ही सलामत हूँ। बस एक अंतिम गीत मैं सुनाता हूँ, जिसका एक ही बंद लिखा है मैंने। कि बस इशारों में ही, बस इशारों में ही हम कब तक जिए, कि बस इशारों में ही हम कब तक जिए। अब तो अधरों से वाणी खुल के बहे, कि बस इशारों में ही हम कब तक जिए। अब तो अधरों से वाणी खुल के बहे, बस इशारों में ही। इस गीत का बंद है कि छिप छिपा कर के तुमसे मिलना हुआ, छिप छिपा कर के तुमसे मिलना हुआ। मिलन की बेला भी ऐसे ही कटती रही, अंजुरी भर की पानी में जैसे कोई एक मनहर सी मछली तड़पती रही। बहुत बढ़िया। छिप छिपा कर के तुमसे मिलना हुआ, मिलन की बेला भी ऐसे ही कटती रही, अंजुरी भर की पानी में जैसे कोई एक मनहर सी मछली तड़पती रही। कि उस तड़प को मिटाकर हम और तुम
उस तड़प को मिटाकर हम और तुम सुलझाए वो किस्से जो है अनकहे, बस इशारों में ही हम कब